My screen is visible or not, sir? Well, visible, sir. Okay, sir. First, we will discuss about how can we create interactive e-contents. Basically, interactive e-contents होता क्या है? जैसे suppose हम अपने कोई video lecture बनाया है, तो generally हम उसे YouTube पे upload कर सकते हैं और students को send कर सकते हैं. Students उसे देखेगा. अगर स्टूडेंट्स को कोई वहाँ पे कोई क्यूरियोसिटी है या कोई इशू है तो वो डायरेक्टली हमसे डील नहीं कर सकता, बिकॉज एक तरीके से वन वे ट्रैफिक होता है. क्योंकि जब हम कॉलेज में लेक्चर्स लेते हैं तो वहाँ पे हम स्टूडेंट से डायरेक्टली इंटरेक्ट होते हैं. वी आस्क क्वेश्चंस टू द स्टूडेंट्स व्हाइल टीचिंग एंड स्टूडेंट्स आल्सो आस्क सम देयर क्वेरीज टू अस. सो दैट बिकम इंटरेक्शन एंड इट इज मिसिंग इन ऑनलाइन टीचिंग. सो today we will discuss about how can we remove this issue. For this we have to use an interactive tool which is called H5P. I am again repeating H5P. So let us start. I type on Google h5p.org. this is the website for creating the interactive e-contents. Basically, interactive e-contents, which may be video or which may be some PowerPoint presentation. I just click on this. This is the homepage for H5P. This is the logo for this. Yeah, here we can see examples for interactive videos. But I am logging in. We can create a. It's a account simply as we create our account on Gmail, or we can create our account as in Facebook. This is very simple. This is my account on H5P tool. With the help of this, we will create our interactive e-video and interactive e-PowerPoint presentation. These are the various steps here. We can put our photo here. This is the simply profile. Dr. Sunil Kumar, member for 1 month, and these are the links which we can use. From here, we can start using H5P, and these are some interactive contents which I have created earlier. So first, I will show you an example. What is interactive e-contents? For this, I click on examples and download. Here we can see that there are interactive videos, course presentation, branching scenario, arithmetic quiz, audio recording, charts. These are various things through which we can make our e-contents very interactive. So today we are talking about interactive video. So I click on interactive video. This is a example of interactive video, and later on we will learn how can we create. First we will see what is this. For this I play the video. I mute it. ये जो आप dots देख रहे हैं यहाँ पे हमारे जो timeline होती है इस पे जो dots दिख रही है हमें, इनका मतलब है यहाँ पे कोई क्वेश्चन ऐड किया हुआ है. जैसे हम यहाँ पे आए, जैसे ही हम यहाँ पे आ जाएंगे, दोबारा प्ले करते हैं हम इसे. तो जैसे ही हमारा टाइम यहाँ पे पहुँचा तो यहाँ पे एक पॉपअप एकदम से हमारी स्क्रीन पे आ गया और ये कह रहा है मल्टीपल चॉइस क्विज. अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो व्हाट काइंड ऑफ बेरी इज दिस, तो वी हैव टू गिव आंसर बाय क्लिकिंग ऑन दिस, वी कैन आंसर. जैसे हम इसका आंसर देंगे तो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा. अगर हम इसका आंसर गलत देते हैं तो ये दोबारा से इसे प्ले करने के लिए बोलेगा. तो अब इसे कंटिन्यू करते हैं, फिर हमारी वीडियो आगे बढ़ जाएगी. अब जैसे ही यहाँ पे आएगा फिर एक पॉपअप आएगा हमारी स्क्रीन पे. जैसे ही स्क्रीन यहाँ पे ये टाइम लाइन यहाँ पे आता है तो अब देख रहे हैं हमारी वीडियो पॉज होगी और फिर ये एक पॉपअप बॉक्स हमारी वीडियो पे आ जाता है. ये पूछ रहा है highlight the ingredients that have been added so far. Suppose I click on blueberries.
and check. It is asking for two answers. And I have just given one. So it will say watch intro again. Because abhi hamara answer complete nahi hua hai, to ye kehta hai watch intro again. Hum dobara start karte hain. और इसे फॉरवर्ड करके यहाँ पे फिर ले आते हैं. तो अब हम सपोज सेलेक्ट करते हैं ब्लूबेरीज एंड स्ट्रॉबेरीज एंड चेक. तो यू गोट टू आउट ऑफ टू ब्लैंक स्क्रिप्ट. देन फिर हम अपनी वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं. इसके बाद ये जैसे यहाँ पे आएगा एक क्वेश्चन फिर यहाँ पे वो हमें मिलेगा. फिल इन द ब्लैंक टाइप क्वेश्चन इज हियर. Fill in the correct ingredient, strawberries and these are. So whatever the answers we can give there. जैसे ही हम वीडियो के लास्ट में पहुँचेंगे तो जितने भी हमने आंसर दिए हैं उनकी सबकी समरी हमें यहाँ पर दिख जाएगी. टू क्वेश्चन आंसर्ड, आंसर्ड क्वेश्चन वाट काइंड ऑफ बेरी इज दिस. तो इस तरीके से हम अपने कंटेंट्स ई कंटेंट्स को या वीडियो लेक्चर्स को इंटरेक्टिव बना सकते हैं. सो अब हम स्टार्ट करते हैं कि हम अपनी इस तरीके से वीडियो कैसे बना सकते हैं. इसके लिए मैं वापस होम पेज पे जाता हूँ. अपने प्रोफाइल पर आने के बाद हमें क्लिक करना होता है ट्राई आउट H5P. मैं रिपीट कर रहा हूँ फिर से. हम H5P.org में लॉगिन करेंगे. वहाँ पे अपना पहले अकाउंट क्रिएट करते हैं फिर वहाँ पे हम लॉगिन करेंगे और उसके बाद हम क्लिक करेंगे ट्राई आउट H5P. उसके बाद ये विंडो हमारे सामने आएगी. ये हमसे पूछेगा हम व्हाट वी वांट टू क्रिएट ऑन H5P. वी वांट टू क्रिएट इंटरेक्टिव वीडियो, कोर्स प्रेजेंटेशन, मल्टीपल चॉइस, क्विज, जो भी हम क्रिएट करना चाहते हैं ये हमसे सेलेक्ट करवाएगा. तो सपोज हम सेलेक्ट करते हैं वी वांट टू क्रिएट इंटरेक्टिव वीडियो. उसके बाद इस तरह की विंडो हमारे सामने आएगी. हमें यहाँ पे बताना है हमारा टाइटल क्या है आज का. सपोज हम आज का टाइटल रखते हैं डेमो ऑन H5P. उसके बाद ऑप्शन आता है एड ए वीडियो एंड यहाँ पे एक कंडीशन है इसमें अपलोड लिमिट 16 MB. अगर हमने अपने मोबाइल से कोई वीडियो बनाई हुई है और हम उसे अपलोड करना चाहते हैं तो इसमें एक प्रॉब्लम आती है. ये केवल 16 MB तक की वीडियो लेता है. जनरली हम देखते हैं जैसे ही हम कोई वीडियो बनाते हैं चाहे हम 2 मिनट की भी वीडियो बनाते हैं तो उसका साइज बहुत बड़ा हो जाता है तो उन्हें अपलोड करने में इश्यू होगा. तो उसका ऑप्शन ये होता है हम अपनी वीडियो को पहले यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हैं और वहाँ से उस वीडियो का लिंक यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं. मैं दोबारा रिपीट करता हूँ क्योंकि हमारी वीडियोस का हम अपने मोबाइल से जो वीडियोस कैप्चर करते हैं उनका साइज काफ़ी बड़ा हो जाता है. 16 MB से बहुत बड़ी होती हैं वो तो इसलिए उन्हें अपलोड करने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है. तो हम क्या कर सकते हैं अपनी वीडियोस को सिंपली यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं. वो कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है और वहाँ से एक लिंक जनरेट हो जाएगा उस वीडियो को उसे यहाँ पर ले सकते हैं हम. फिर उस लिंक को हम यहाँ पर कॉपी करेंगे. मैं भी कॉपी करके दिखाता हूँ. जैसे ये मेरा यूट्यूब चैनल है और सपोज मैं एक वीडियो ले लेता हूँ हाउ टू रिमूव बैकग्राउंड ऑफ सिग्नेचर. मैंने इसका लिंक कॉपी कर लिया है और मैं इसे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ. उसके बाद इंसर्ट पर क्लिक करते हैं. यहाँ पर जब हमने अपनी वीडियो अपलोडिंग के लिए लगा दिया अगर हमने इसे चेंज करना चाहते हैं तो सिंपली हम यहाँ से क्रॉस कर सकते हैं और नई फाइल अपलोड कर सकते हैं. इसके बाद हम नेक्स्ट ऑप्शन पे जाते हैं. आइदर वी कैन क्लिक हेयर और वी कैन क्लिक हेयर. सो दिस इज द वीडियो विच आई हैव चूजन फ्रॉम यूट्यूब हाउ टू रिमूव बैकग्राउंड ऑफ ए सिग्नेचर और इमेज बाय दिस इज जस्ट रिटन माय नेम एंड इफ आई प्ले इट आई म्यूट दिस. So these are the various options we can use in this video which are not available anywhere else. We can add label, we can add some text, we can insert tables, we can insert a link, we can insert images into our video,
we can add some statements, we can add single choice, we can add multiple choice. So all these options we can use in our video. And when our students will watch our video lecture, then they, if he want to watch the complete video, then he or she have to answer all these questions. जैसे ही हमारे स्टूडेंट उन वीडियो को देखेगा तो उसे उन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे, तब वो वीडियो में आगे बढ़ पाएगा और लास्ट में स्टूडेंट अपनी समरी देख सकता है। तो हम देखते हैं कि हम इन सब चीजों को ऐड कैसे कर सकते हैं। सपोज अभी हम इसे स्टार्टिंग पे ले जाते हैं और यहाँ पर हम कोई लेबल ऐड करना चाहते हैं। दिस इज अ पर्टिकुलर लेबल। यहाँ पे हमें टेक्स्ट लिखना होगा। यहाँ पे हम लेबल के, सपोज हम कोई पर्टिकुलर चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे मैथमेटिक्स में सपोज हम नेचुरल नंबर टीचिंग कर रहे हैं, तो हम स्टार्टिंग में लेबल दे सकते हैं नेचुरल नंबर्स। या हम फिजिक्स में कुछ पढ़ाना चाह रहे हैं, सपोज मेजरमेंट वहाँ पे हम पढ़ा रहे हैं, तो जो भी हमारा टॉपिक है हम पर्टिकुलर वो टॉपिक दे सकते हैं। जैसे हम लेबल में ऐड कर लेते हैं डेमो ऑफ H5P। अब यहाँ पे हम देखते हैं ये डिस्प्ले टाइम, ये लेबल कब आएगा, जब हमारी वीडियो 19 सेकंड्स पे है तब हमने चूज किया है, और उसके बाद ही एंड कब होगा 29 सेकंड पे। यानी कि बाय डिफॉल्ट जो हमारा टाइम होता है उस पर्टिकुलर लेबल का वो 10 सेकंड्स है। अगर हम चाहें तो इसे अब टाइम को इंक्रीज कर सकते हैं या डिक्रीज कर सकते हैं। फिर इसमें यहाँ पे एक ये ऑप्शन है पॉज वीडियो, जैसे ही हमारा लेबल आए हमारी वीडियो पॉज हो या नहीं हो। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी वीडियो पॉज हो जाए तो हम पॉज पे क्लिक करेंगे, अगर हम नहीं चाहते कि हमारी वीडियो पॉज ना हो तो हम पॉज पे नहीं क्लिक करेंगे। उसके बाद ना ही हम अपने टाइम को चेंज कर रहे हैं, बाय डिफॉल्ट 10 सेकंड्स का टाइम ही हम रखते हैं, यानी कि हमारी स्क्रीन पे जो ये लेवल है ये 10 सेकंड्स तक रहेगा। इसके बाद हम ये वर्ड, जैसे सिंपली एमएस वर्ड में ऑप्शन होते हैं वो है, हम चाहे तो इसे सेंटर में ला सकते हैं, इसके टेक्स्ट को भी हम चेंज कर सकते हैं। करंटली हम कुछ सिंपली ऐसे ही रखते हैं और इसे सेव कर देते हैं। अब देखते हैं हमारी स्क्रीन पे एक लेबल आ गया है डेमो H5P। अब हम इस वीडियो को प्ले करते हैं तो अभी ये 20 सेकंड्स पे, तो ये 30 सेकंड्स तक यहाँ पर रहेगा, उसके बाद ये हमारी स्क्रीन से हट जाएगा। आई प्ले द वीडियो। हम देखते हैं ये जो हमने लेबल ऐड किया था वो आफ्टर 10 सेकंड्स वो हमारी स्क्रीन से हट गया है। तो सिमिलरली वी कैन ऐड मोर लेबल्स और वी कैन ऐड एनी ऑप्शंस आउट ऑफ दीज। सपोज आई वांट टू ऐड सम टेक्स्ट, हियर आर टू ऑप्शंस। पहले तो ये डिस्प्ले टाइम 46 सेकंड पे स्टार्ट हो गए हमारा और 56 सेकंड तक रहेगा, 10 सेकंड बाय डिफॉल्ट ही हम रखते हैं। फिर हम अपने जो लेबल या क्वेश्चन ऐड कर रहे हैं वो कैसे दिखे, एज ए बटन दिखे या एज ए पोस्टर दिखे। पोस्टर में पूरी इमेज एक साथ आ जाएगी और डिस्प्ले में सिंपली एक थंब टाइप बटन ऐसे ही हमें वहाँ पे स्क्रीन पे शो होगा, तो हम पोस्टर चूज कर लेते हैं। उसके बाद हम अपना टेक्स्ट चूज करते हैं, टुडे we are learning about interactive e-contents. Interactive e-contents, ये हमने अपना एक सेंटेंस ऐड कर दिया। इसके बाद हम कुछ और भी लिख सकते हैं, जो भी हम लिखना चाहें वो सब हम ऐड कर सकते हैं, और हमने यहाँ पे इसे डन कर दिया। तो हम देखते हैं एक ये पॉपअप हमारी स्क्रीन पे है, इसे हम चाहे तो कहीं भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, किसी कोने में ले जा सकते हैं, इसके साइज को छोटा या बड़ा जो भी हम चाहे वो कर सकते हैं। अब हम ये भी बाय डिफॉल्ट हमने 10 सेकंड्स का ही टाइम सेट किया है, तो ये भी हमारी स्क्रीन पर 10 सेकंड तक ही रहेगा। अब प्ले करते हैं और टाइमिंग देखते हैं।
द सेकेंड बार वो अपने आप से हट जाता है। इसके बाद हम आगे के ऑप्शन चूज करते हैं, इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है टेबल, अगर हम कोई टेबल इंसर्ट करना चाहते हैं तो वो इजीली इंसर्ट कर सकते हैं यहाँ से। सिमिलरली जितने भी हमें कॉलम और रो चाहिए वो सब हम यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अभी हम टेबल ऐड नहीं कर रहे हैं, इसे हटाते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें अगर हमें कोई लिंक ऐड करना है तो यहाँ पे हम लिंक ऐड कर देते हैं। लिंक किसी वीडियो का हो सकता है, किसी डॉक्यूमेंट का हो सकता है, जो भी हम लिंक देना चाहें वो लिंक ऐड हो जाता है। सपोज हमने इसी वीडियो का लिंक यहाँ पे दोबारा से पेस्ट कर दिया है और इसे हमने सेव कर दिया। अब तो यहाँ पे दिखा रहा है यहाँ पे कोई लिंक है, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो जिस चाहे वो वीडियो का लिंक है या किसी पर्टिकुलर वेबसाइट का या डॉक्यूमेंट का लिंक है, हम उस पर जंप कर जाएंगे। ये भी 10 सेकंड तक ही रहेगा, इसके बाद हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और नेक्स्ट ऑप्शन चूज करते हैं, यहाँ नेक्स्ट ऑप्शन इज इफ यू वांट टू इंसर्ट एन इमेज देन वी कैन चूज एन इमेज। सपोज आई वांट टू इंसर्ट दिस पर्टिकुलर फॉरेस्ट इमेज, then we can add image also, we can drag and drop it anywhere and make its size of our own choice. वीडियो को हम प्ले करते हैं, बाय डिफॉल्ट 10 सेकेंड तक ही है हमारी वीडियो स्क्रीन पर रहेगी। ये जो हमने इमेज इंसर्ट की है 10 सेकेंड के बाद ये यहाँ से हट जाएगी। अब हम इसे आगे बढ़ा देते हैं वीडियो को। इसके बाद हमने देखते हैं इसमें सिंगल चॉइस, अब हमें अगर कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, कोई फिल इन द ब्लैंक्स या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ऐड करना है तो वो हम इसमें ऐड कर सकते हैं। वी कैन ऐड इजीली दैट क्वेश्चन, सपोज वी वांट टू इंसर्ट सिंगल चॉइस क्वेश्चन, ओनली वन ऑप्शन विल बी देयर। वी आर लर्निंग टूडे, हमने पूछा है वी आर लर्निंग टूडे तो हम आंसर देते हैं H5P, ये हमने यहाँ पे लिख दिया और इसे फिर हमने सेव कर दिया है। तो जैसे ही हमने सेव किया यहाँ पे सिंगल चॉइस सेट क्वेश्चन आता है, जब हम वीडियो प्ले करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन अपीयर होगा और इसका हमें H5P लिख के आंसर देना होगा। नेक्स्ट वीडियो फिर प्ले करते हैं, 10 सेकंड तक ये रहेगा यहाँ पर। हम थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं और इसके बाद हम देखते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ऐड करते हैं। सपोज इसमें पोस्टर टाइप हम चूज करेंगे, मल्टीपल चॉइस कोई भी क्वेश्चन हो सकता है। Suppose we want to ask who is the PM of India. These are the available options. First option is Narendra Modi. Second option is we can add option. जितने भी हम ऑप्शन यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं वो हम सब ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इनमें जो भी करेक्ट आंसर है हम उसे टिक कर देंगे, जिससे जब स्टूडेंट उसे आंसर दे तो उसे मार्क्स मिले वहां पर, और यहाँ पर हम इसे सेव कर देंगे। जैसे ही सेव करेंगे पॉप अप हमारी स्क्रीन पे आ जाएगा, इसे हम कहीं भी ड्रैग एंड ड्रॉप कुछ भी हम इसे उसके अकॉर्डिंग इसे चेंज कर सकते हैं। 10 सेकंड तक ये हमारी स्क्रीन पर रहेगा, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली हट जाएगा।
जो नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास वो ट्रू फॉल्स टाइप क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमने ऐड किया, न्यू दिल्ली इज द कैपिटल ऑफ इंडिया। Either is it true or false? तो जो भी इसका आंसर है, अगर ट्रू है तो ट्रू पे क्लिक करेंगे, फॉल्स है तो फॉल्स पे, लेकिन ये ट्रू है तो हम इसे ट्रू पे ही छोड़ देते हैं और हम इसे सेव कर लेते हैं। जैसे ही सेव करेंगे इसे फिर अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग हम इसे कहीं भी सेट कर सकते हैं, इसके साइज को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इन सभी ऑप्शंस को वन बाय वन यूज कर सकते हैं। तो अब हमने जितने भी ऑप्शन ऐड किए हैं तो हम देख सकते हैं यहाँ पे नोट्स दिखाई दे रही हैं, इसका मींस देयर इज सम मैटर और देयर इज सम इंट्रक्शन प्रोवाइडेड बाय आवर टीचर्स, आइदर इट मे बी ट्रू फॉल्स टाइप क्वेश्चन, इट मे बी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और इट मे बी सम लेबल व्हाटएवर। अब हम इस वीडियो को फाइनली सेव कर देते हैं। ये हमारी वीडियो सेव हो गई है, हम अपने होम पेज पर ही जाते हैं वापस। यहाँ पे जो अभी हमने क्रिएट की है वीडियो हमारी डेमो ऑन H5P सबसे ऊपर ये हमें दिखेगी आज की डेट और टाइम के अकॉर्डिंग, इसकी जो इसकी लेंथ है वो सब दिखाई दे रहा है। तो अब हम इस वीडियो को प्ले करते हैं, इसमें हम देखेंगे जो भी हमने ऐड किया है वो सब क्वेश्चंस यहाँ पे दिखाई देंगे। जैसे अब मैं इसे प्ले करता हूँ, म्यूट कर देते हैं पहले से। जैसी वीडियो यहाँ तक आती है तो हम देख रहे हैं ये जो हमने लेबल ऐड किया था वो स्क्रीन पे आ गया है हमारी, टुडे वी आर लर्निंग अबाउट इंटरेक्टिव ई कंटेंट्स। और एक उसके बाद मैसेज दिया था हेलो, वो सब यहाँ पे आ रहा है। अब हम इसे आगे प्ले करते हैं, 10 सेकंड तक ये हमारा रहेगा स्क्रीन पे, उसके बाद अब ऑटोमेटिकली यहाँ से हट जाएगा। इसी तरीके से अब हमने यहाँ पे लिंक ऐड किया था वो लिंक आ रहा है यहाँ पे, हम इस लिंक पे क्लिक करके उसे ओपन कर सकते हैं। पॉज ये इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हमने पॉज वाली सेटिंग पे क्लिक नहीं किया था। हम देखेंगे क्वेश्चन कहाँ पे आता है, ये इमेज थी हमने इमेज इंसर्ट की थी, 10 सेकंड तक ये रहेगी। जो स्मॉल डॉट्स आप देख रहे हैं ये सब लेबल इमेज या लिंक्स के लिए हैं, और जो बड़े वाले डॉट्स हैं पॉपअप इसके लिए, ये यहाँ इट मीन्स यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे, ये लेबल या कोई मैसेज या लिंक के लिए होते हैं और ये हमारे क्वेश्चंस के लिए हैं। तो अब जैसे ही हमारा टाइम वीडियो यहाँ तक प्ले होगी तो हमारी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन आएगा। ये क्वेश्चन आ गया है हमारे यहाँ पर, We are learning about H5P. Yes. Correct answer. It is saying continue. देख सकते हैं आप सभी हमारा क्वेश्चन था We are learning about H5P today. हमने कहा yes, then it is saying continue.
वीडियो फिर प्ले होगी, ये 10 सेकंड तक रहेगा हमारी स्क्रीन पर। अब जैसे यहाँ पे आएगा नया क्वेश्चन आ जाएगा हमारे सामने, सेकंड क्वेश्चन ये हमारे सामने आ गया, हु इज द पीएम ऑफ इंडिया। तीन ऑप्शन हमने दिए थे, तीन ऑप्शन हमारे सामने हैं, हम चेक क्लिक कर देते हैं नरेंद्र मोदी पर, देन चेक, इट इज करेक्ट, देन कंटिन्यू। फिर हम लास्ट ऑप्शन पे आते हैं हमने, जो हमने लास्ट क्वेश्चन ऐड किया हुआ है, न्यू दिल्ली इज द कैपिटल ऑफ इंडिया, ट्रू, हम इसका रॉन्ग आंसर देते हैं सपोज, चेक, यू गॉट 0 of 1 points, सो वी हैव टू रिट्राई, देन इट इज ट्रू, नो इट इज करेक्ट, सो वी मे कंटिन्यू। So in this way we can create our video by introducing some interactions so the students can learn while watching the video, whatever topic we are discussing they can learn and give answer immediately. Ab last mein hum iski summary dekhna chahte hain ki humne kya answer diya hai. 3 question answered, submit answer. So jo bhi humne answer diye hain wo last mein sabhi students dekh sakte hain. तो इस तरीके से हम फ्रेंड्स अपनी वीडियोस को इंटरेक्टिव बना सकते हैं बाय एडिंग इंटरेक्शंस इन देम। अगर अब हमें इस वीडियो को शेयर करना है अपने स्टूडेंट्स के साथ या कहीं भी, तो सिंपली हम ये लिंक कॉपी कर सकते हैं और इसे व्हाट्सएप ग्रुप या जैसे भी हम शेयर करना चाहें शेयर कर सकते हैं। तो इंटरेक्टिव वीडियो में इतना ही, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। हेलो किसी को भी अपना कोई क्वेश्चन इस लेक्चर से जुड़ा हुआ यदि पूछना हो तो अपना हैंड रेज करें। सबसे पहले प्रकाश निगम जी ने अपना प्रश्न पूछना चाहते हैं। प्रकाश निगम जी मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ, अपना प्रश्न रखिए। प्रकाश निगम जी, प्रकाश निगम जी मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? प्रकाश निगम जी डॉक्टर राजेंद्र सूर्यवंशी जी आपको अनम्यूट कर रहे हैं, अपना क्वेश्चन पूछिए। सर नमस्कार। नमस्कार सर। अभी जो स्टूडेंट्स का जो कुछ ग्रेड बनता है, पॉइंट्स बनता है, वो हम सेव कर सकते हैं क्या, फिर वो किसी रेफरेंस में यूज कर सकते हैं क्या? सर ये ग्रेड जो हम देख रहे हैं ये जब स्टूडेंट्स अपना सर पूरी वीडियो कंप्लीट कर लेगा, ये स्टूडेंट्स के लिए ये सर, ये जो स्टूडेंट्स चेक करेगा कि उसने कौन से आंसर दिए हैं कौन से नहीं दिए हैं, स्टूडेंट्स के लिए है सर। ये ऐसे जैसे गूगल फॉर्म में स्टूडेंट्स उस फॉर्म को फिल करते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम देते हैं, वो सारा आंसर हमारे पास ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है गूगल ड्राइव में, ऐसे नहीं है सर। ये हम इसमें इंट्रेक्शन ऐड करेंगे जिससे स्टूडेंट लास्ट में सारी समरी को देख सकता है जब वो वीडियो कंप्लीट कर लेगा। जी डॉक्टर इला रानी दास मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ, मैडम अपना क्वेश्चन पूछिए। गुड आफ्टरनून सर, मेरा जस्ट ये कहना है कि मैं शुरू का मैं नहीं देख पाई, मतलब समझ में नहीं आ पाया था ड्यू टू सम टेक्निकल प्रॉब्लम, तो आप मुझे एकदम शुरू का एक बार बता देंगे क्या, कैसे ये होता है? जी मैम, आपने कहाँ से देखा था? मैंने देखा आपका कि वो आप वीडियो बनाना शुरू कर दिए थे, करीबन 5 मिनट बाद से मैंने देखा था। ओके, तो ये क्या चीज है और इसको कैसे डाउनलोड करते हैं, मतलब जस्ट मेरे को उसका क्या बेसिक चीज है मैं वो समझना चाह रही हूँ। ओके मैम, इसमें डाउनलोड हमें कुछ नहीं करना है, हमें सिंपली
गूगल पे h5p.org टाइप करना है, जैसे ओके सर करके okay. बता देता हूं आपको h5p.org करके एक हम एक वेबसाइट होती है, इसे हम ओपन कर लेते हैं जी। इसके बाद हम अपना फ्रीली यहाँ पे अकाउंट बना सकते हैं, जैसे हम जीमेल पे बनाते हैं, फेसबुक पे बनाते हैं, यस सर, हम अपना अकाउंट बना के लॉगिन हो जाएंगे यहाँ से। ओके, जब हम लॉगिन हो जाएंगे तो ऐसी हमारी स्क्रीन आ जाएगी, होम स्क्रीन, जैसे मैंने लॉगिन किया हुआ है। यस सर, इस तरीके से हमारी स्क्रीन आ जाएगी। ओके सर, उसके बाद यहाँ पे ये दिया हुआ है क्रिएट न्यू कंटेंट, यस सर, यहाँ पे हम क्लिक कर लेंगे। तो जो भी हम कंटेंट क्रिएट करना चाहते हैं, हम इंटरेक्टिव वीडियो बनाना चाहते हैं, या जो यहाँ पर बहुत सारे अवेलेबल कंटेंट्स हैं जी, मेनली हम तो यूज करते हैं या तो इंटरेक्टिव वीडियो या कोई पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, वो हम यहाँ पर से चूज कर सकते हैं जी। उसके बाद यहाँ पर वीडियो अपलोडिंग का ऑप्शन, यहाँ पर हम टाइटल देना होगा, जो हमारी वीडियो का टाइटल है वो लिखेंगे हम जी। जी, वीडियो अपलोड का ऑप्शन आएगा। ओके, मैंने पहले बताया था वीडियो अपलोड करना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि ये 16 जी, यहाँ ये तो मैंने सुना था सर, यहाँ से तो सुना था सर। मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे हम लोग पढ़ाते हैं तो पीपीटी बना के फिर उसको वीडियो में कन्वर्ट करते हैं, ये सेम चीज है क्या? क्योंकि मैं ये नाम पहली बार ही सुन रही हूँ, तो मुझे इसके बारे में आइडिया नहीं था। नहीं मैम, ये अलग है, इसमें पीपीटी नहीं बना रहे हम। हमने सपोज आपने कोई वीडियो लेक्चर बनाया है, वो रिकॉर्ड किया हुआ है जी। और जैसे हम क्लास में जब पढ़ाते हैं तो हम पढ़ाते पढ़ाते जब कोई टॉपिक पढ़ाने तो बीच में से किसी भी स्टूडेंट से कोई क्वेश्चन पूछते हैं, हमारे माइंड में आता है उस तरीके से, तो उस तरीके का इंटरेक्शन ऐड करने के लिए होता है मैम ये। ओके सर, अपनी वीडियो में हम कहीं भी कोई क्वेश्चन डाल सकते हैं जिससे स्टूडेंट जब उस पर्टिकुलर टॉपिक को पढ़ेगा तो जो क्वेश्चन हम क्लास से पूछना चाह रहे हैं ऑटोमेटिकली उसकी स्क्रीन पे पॉपअप हो जाएगा वो। ओके सर, और इसके लिए कोई ऐप डाउनलोड नहीं करना पड़ता है, हमें ऑनलाइन ही जाके वो h5p.org पे करेंगे तो हो जाएगा। हाँ जी मैम, बस जैसे जीमेल पे लॉगिन करते हैं ऐसे हो जाएगा जी। जी, ओके, थैंक यू सो मच सर। ओके मैम, स्वाति मिश्रा जी अपना क्वेश्चन रखिए मैम। जी सर, मेरा भी स्टार्टिंग में थोड़ा सा मिस हो गया था, पर मैम ने पूछा तो मिल गया मुझे वो पॉइंट्स। सर मेरा ये क्वेश्चन है कि मान लीजिए सर हम लोग यूट्यूब पे कोई लेक्चर्स अपना अपलोड किए हुए हैं और वो दे रहे हैं बच्चों को पूछने के लिए, तो उसी में से कुछ पार्ट्स निकाल करके और ये वीडियो भी उन्हें शेयर कर दे और कि आप सुनने के बाद इसका आंसर करें, सर ऐसा कुछ है ये? नहीं मैम, जो हमारा YouTube पे लेक्चर अपलोडेड है ऑलरेडी, हम उसे ही शेयर कर सकते हैं क्योंकि वो तो पूरा लेक्चर है ही, लेक्चर के साथ साथ वो उन क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। बेसिकली इसका पर्पस क्या है, हमारी वीडियो लेक्चर्स को इंटरेक्टिव बनाना, जो जनरली क्योंकि हम घर पे हैं, घर पे सब वीडियो लेक्चर बना के लिंक्स ही बच्चों को सेंड कर रहे हैं जी, तो केवल जो हमारा मतलब रेगुलर क्लासेस का इंटरेक्शन मिस हो रहा है ऑनलाइन टीचिंग में, उसे दूर करता है मैम। अच्छा, तो सर मतलब उसका कुछ कंटेंट निकाल करके और यहाँ पर क्वेश्चन फॉर्म में डाल करके और फिर उनसे पूछा जा सकता है सर? नहीं मैम, कंटेंट कुछ नहीं निकालेंगे। अगर हमें कंटेंट निकालना है तो हमें अपनी वीडियो एडिट करनी होगी, वहां से वो वीडियो डिलीट करनी होगी, तो वो तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा टास्क हो जाएगा। सिंपली जैसे हम क्लास में लेक्चर ले रहे हैं, लेक्चर चलता रहेगा और लेक्चर लेते लेते जैसे आप बीच में क्वेश्चन पूछते हैं, ऐसे ही वो क्वेश्चन स्टूडेंट के सामने ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अच्छा सर, तो ये वीडियो फॉर्म में आएगा सर? यस मैम, वीडियो फॉर्म में भी है और हम इसे पीपीटी फॉर्म में भी बना सकते हैं। अच्छा, मान लीजिए सर हम लोग जूम पे ले रहे हैं तो उनसे ये स्क्रीन शेयर करके ये चीज देखा जा दिखाया जा सकता है और फीडबैक लिया जा सकता है सर? जी मैम, जैसे अब भी हम जूम पे ही कनेक्टेड है और ये वीडियो शेयर हो रही है सबके सामने। जी सर जी, तो ऐसे कर सकते हैं मैम। अच्छा ठीक, थैंक यू सर, थैंक यू। ओके मैम, दूसरी एक है मैडम सीमा गायकोंडे जी, गायकवाड़ सॉरी, सीमा गायकवाड़ जी अपना क्वेश्चन पूछिए मैम प्लीज। हेलो जी मैम, नमस्ते। नमस्कार, हाँ सर, मेरा ये क्वेश्चन है कि अपना खुद का वीडियो तो हम बना ही लेंगे, वीडियो लेक्चर वगैरह, लेकिन हम ये करने के लिए ऑलरेडी यूट्यूब का भी कोई अपना सब्जेक्ट का वीडियो ले सकते हैं ना? ले सकते हैं मैम, हम जो वीडियो यूट्यूब पे पब्लिश होती हैं वो तो ओपन सोर्स हो जाती हैं, वो तो उन्हें तो कोई भी यूज कर सकता है। ओके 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 सर जी मैम, थैंक यू सर।
बबिता जोशी जी, आप अपना सवाल पूछिए मैम। बबिता जोशी, आपके स्क्रीन पर पॉपअप आ रहा होगा मैडम, उसको ओपन कीजिए। शायद ओपन नहीं कर पा रही मैं। डॉक्टर रानी भटनागर मैम, आप अपना क्वेश्चन पूछिए। हेलो सर जी। मैम, तो हम अगर YouTube से अपना वीडियो इसमें लाएंगे तो वो किस तरीके से लाएंगे वो आप लोग? मैम YouTube पे जो हमारे वीडियोस हैं उनके YouTube के सभी वीडियोस का एक लिंक होता है, तो हाँ जी मैम, तो वो लिंक हम वहां से कॉपी करेंगे और यहाँ पे आप स्क्रीन पर देखिए, आप स्क्रीन पे जो आता है यहाँ पर उस लिंक को हम पेस्ट कर देंगे। अच्छा, यही आ रहा है ना मैम, पेस्ट YouTube लिंक और अदर वीडियो सोर्स URL, देन वो वीडियो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। अच्छा, लिंक यहाँ लेकर आएंगे, वीडियो नहीं लाना, लिंक लाना है। तो लिंक लाना है मैम। और अगर कोई फोटो लाना है वो मैम पीपीटी प्रेजेंटेशन के थ्रू आएगा। अगर हमें वीडियो में ही कोई फोटो इंसर्ट करना है तो वो मैंने बताया ही अभी बीच में कैसे हम फोटो को इंसर्ट कर सकते हैं, और अगर हमें कोई पीपीटी टाइप बनाना है, मतलब पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनानी है, वो अलग ऑप्शन है। जैसे वीडियो प्रिपेयर कर रहे हैं हम, ऐसे ही पीपीटी को भी तैयार कर सकते हैं। बबिता जोशी जी, अपना क्वेश्चन पूछिए मैम। बबिता जी, आपका माइक अनम्यूट है, क्वेश्चन पूछ सकती हैं आप। विशाल द्विवेदी जी, आप अपना क्वेश्चन पूछिए सर। नमस्कार सर। नमस्कार। हाँ, इसमें ये YouTube पे मान लीजिए हमारा लेक्चर नहीं पड़ा है जी, जी तो उस स्थिति में क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट इस पर लेक्चर कर सकते हैं? जी सर, उसमें जैसे मैंने पहले बताया हम यहाँ पर एड ए वीडियो अपलोड कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है उसमें, जो अपलोडिंग लिमिट है केवल 16 MB होती है जी, और जनरली जो हम वीडियो बना रहे हैं, आपने भी वीडियो लेक्चर बनाए होंगे, उनका साइज बहुत बड़ा हो जाता है जी, तो अगर हम उन्हें कितना भी कंप्रेस करेंगे तो 16 MB तो शायद बड़ी मुश्किल से पहुंचेगा वो, तो इजी ऑप्शन ये होता है हम उसे पहले अपलोड कर लें और यहाँ पे ले आए। इसकी लिमिट डायरेक्ट वीडियो अपलोडिंग की 16 MB है, 16 MB। तो हम YouTube से ही इस पर जा सकते हैं जी। और पावर पॉइंट को अगर हमें इस पर दिखाना है? पावर पॉइंट को दिखाना है तो हम सर उसके लिए जैसे हमने यहाँ पे इंटरेक्टिव वीडियो सेलेक्ट की है, वहाँ पे हमें कोर्स प्रेजेंटेशन सेलेक्ट करना होगा और उसके अकॉर्डिंग पीपीटी आ जाएंगी, हम पीपीटी पे इसी तरीके से क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं। अच्छा, कोर्स प्रेजेंटेशन हमें चुनना होगा वहाँ से? जी सर। ठीक है, थैंक यू सर। ओके सर, बस सर, और किसी का क्वेश्चन नहीं है सर? ठीक है सर। हाँ, तो दूसरा टॉपिक स्टार्ट करें सर? यस सर। जी सर, अब हम इसे बंद कर देते हैं। सेकंड टॉपिक हमारा है गूगल डॉक्स। गूगल डॉक्स आपका सर कंप्यूटर का वॉइस यदि कम हो तो उसको फुल कर दीजिए सर, थोड़ा आवाज कम है सर कुछ? अब कुछ एक दो लोगों की मैसेज आई है, मैंने कहा कि बता दूं थोड़ा आवाज। चलो मैं एक बार, वैसे तो फुल है सर आज। फुल है सर कंप्यूटर की आवाज? जी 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 जी। हाँ, तो वो हो सकता है उनके ही कुछ, उनके में कुछ प्रॉब्लम होगी सर वहाँ से। हाँ, ठीक है सर। अवर सेकंड टॉपिक ऑफ टुडे सेशन इज गूगल डॉक्स। बेसिकली गूगल डॉक्स होता क्या है, ये वेब बेस्ड एडिटर होता है, वेब बेस्ड एडिटर। जैसे हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड तो वेब बेस्ड नहीं है, हम उसमें जनरली कुछ भी टाइप कर सकते हैं, ऐसे ही गूगल डॉक्स जो होता है हमारा वेब बेस्ड एडिटर होता है, जिसमें हम गूगल ड्राइव के थ्रू यूज करते हैं। जैसे हमने गूगल फॉर्म यूज किए हैं, गूगल स्लाइड यूज किए हैं, ये सब हमारे गूगल ड्राइव में होते हैं, ऐसे ही गूगल डॉक्स भी हमारा गूगल ड्राइव में होता है। इसका जो सबसे मेन ऑप्शन क्या होता है, इसमें वॉइस टाइपिंग होती है,
हम जो भी बोलेंगे वो इसे टाइप कर सकता है और जो भी हम उसे किसी भी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। सपोज हमने हिंदी में इंग्लिश में टाइप किया है, हम उसे हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं, मराठी में, बंगला, अरबिक, जो भी हमारे जो भी जितनी भी वर्ड में लैंग्वेजेस हैं जिन्हें गूगल रीड करता है उनमें सब में कन्वर्ट कर सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट इसमें फीचर होता है, हम इसे सपोज हम एक ग्रुप ऑफ रिसर्चर हैं, सपोज हम चार लोग किसी एक पर्टिकुलर रिसर्च पेपर पर काम कर रहे हैं और साइमल्टेनियसली वर्क हो रहा है, तो हम एक ही साथ शेयर कर सकते हैं किसी कंटेंट पे मैं काम कर रहा हूँ, किसी कंटेंट पे मेरा सेकंड पार्टनर, थर्ड पार्टनर, जैसे भी, तो वो जो भी वो चेंजेस करते रहेंगे वो हमें एट ए टाइम रिफ्लेक्ट होता रहेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, हम इसे इंटरनेट पे भी पब्लिश कर सकते हैं अपने वेब पेज को। तो देखते हैं हम कैसे गूगल डॉक्स को यूज़ करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमारे पास जीमेल अकाउंट होना चाहिए, हम अपने जीमेल में लॉगिन करते हैं, उसके बाद हम गूगल ऐप्स पर क्लिक करेंगे और अपनी गूगल ड्राइव को ओपन करेंगे। गूगल ड्राइव को ओपन करने के बाद हम यहाँ पर क्लिक करते हैं माय ड्राइव और यहाँ से हमारा गूगल डॉक्स ओपन हो जाएगा। हम देखते हैं इस तरीके से एडिटर हमारे सामने आ जाता है। बेसिकली ये सिंपली जैसा एमएस वर्ड का एडिटर होता है उसी तरीके के ऑप्शंस हैं यहाँ पर, फाइल, एडिट, व्यू, इंसर्ट, फॉर्मेट, टूल्स, एडोन्स। लेकिन जो एडोन है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है होती है, जैसे गूगल फॉर्म में भी आपने देखा होगा वैसे ही एडोन हम यहाँ भी ऐड कर सकते हैं, जो भी हमारी चॉइस का, अगर मैथमेटिक्स लिखना चाहते हैं कुछ भी उसके थ्रू हम यूज़ कर सकते हैं। और ये सभी टाइपिंग ऑप्शंस तो सिंपली एमएस वर्ड की तरह हैं, लेकिन हमें इसमें जो हिंदी टाइपिंग या हिंदी टू इंग्लिश, इंग्लिश टू हिंदी या इंग्लिश टू मराठी, जो भी लैंग्वेज हमें चूज करना है उसके अकॉर्डिंग हम सेट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम देखते हैं, हम फाइल पर जाते हैं और सपोज अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं। इंग्लिश तो हम इजीली टाइप कर सकते हैं, सपोज हमने हिंदी चूज किया, काफ़ी ऑप्शन है इसमें नेपाली, मराठी, लेकिन वो हमें नहीं आती तो इसलिए हमने सपोज हिंदी चूज़ किया है और हम यहाँ पर हिंदी में कुछ लिखना चाहते हैं। तो मैं लिखता हूँ, जैसे ही हम हिंदी चूज़ करेंगे यहाँ पर ये हिंदी का ऑप्शन हमें दिखने लगेगा, इनपुट टूल्स, हिंदी में भी इसके पास चार ऑप्शन होते हैं, हिंदी, देवनागरी, देवनागरी इंस्क्रिप्ट और हिंदी वाला, तो हम इसे चूज़ करते हैं और अब हम लिखना शुरू करते हैं। जैसे मैं अपना नाम लिखता हूँ सुनील, मैं इंग्लिश में टाइप करता जाऊंगा ये हिंदी में मेरे पास नीचे से आता जाएगा। आगे मैं लिखता हूँ राणा, तो जो भी हम यहाँ पे लिखते हैं वो सब कुछ हिंदी में आ जाएगा। मेरा नाम सुनील राणा है, क्योंकि जनरली हमारे साथ प्रॉब्लम्स क्या आती हैं कि हम हिंदी में तो टाइप कर लेते हैं लेकिन इंग्लिश में हमें टाइप करने, सॉरी इंग्लिश में तो टाइप कर लेते हैं, सभी कर सकते हैं, लेकिन ये हिंदी में टाइप करने पे हमें देवकृति, बहुत सारे अलग अलग चीज़ें इंस्टॉल करनी होती हैं और उन्हें सीखना होता है। लेकिन गूगल डॉक्स बड़ा सिंपल सिस्टम है हमारा, इसके थ्रू हम हिंदी में कुछ भी टाइप करना चाहें, कई बार हमें क्वेश्चन पेपर अपना हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में भी टाइप करना होता है तो इंग्लिश में तो कर लिया, फिर हिंदी में हमें किसी और से लिखाना पड़ता है, तो ये सब इश्यूज गूगल डॉक्स के थ्रू हम सॉल्व कर सकते हैं। और इसका मेन फीचर क्या है, ये हमेशा ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा हमारी गूगल ड्राइव में, हम इसे कहीं भी किसी भी कंप्यूटर पे एक्सेस कर सकते हैं। सपोज हमने एमएस वर्ड में कोई अपना कोई डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया है और तो जिस कंप्यूटर पे हमने प्रिपेयर किया है वो वहीं पे रहेगा, या तो हम उसे कैरी करें किसी पेन ड्राइव वगैरह में या हमारी मेल पे हो। सपोज हम उसे भूल जाते हैं और हमें कहीं उसे एक्सेस करना होगा तो वो हम नहीं कर पाएंगे, लेकिन जो हम वर्क गूगल डॉक्स में करेंगे ये ऑटोमेटिकली इसमें सेव रहेगा गूगल ड्राइव में और जहां हमारा मन करे वर्ड में किसी भी कंप्यूटर पे हम इसे ओपन कर सकते हैं। ये हमने हिंदी वाला ऑप्शन देख लिया, अब अगर देवनागरी वाला हम ऑप्शन देखना चाहते हैं तो ये हमारे पास कीबोर्ड आ जाएगा इसका, तो हम यहाँ से टाइप कर सकते हैं। मैं अपना नाम लिखता हूँ तो इस तरीके से हम इसे भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें चार ऑप्शन है, चारों अलग अलग ऑप्शन हम यूज़ कर सकते हैं।
ये अगर हम ऑप्शन चूज करते हैं तो इसमें हमारा सामने बोर्ड आ जाता है, इसमें हम जो भी यहाँ लिखेंगे माउस के थ्रू वो हमारे स्क्रीन पर आ जाएगा। पहले वाला ऑप्शन ज़्यादा इजी है और बहुत इजी भी है एक्सेस करने के लिए, तो उस जनरली हम उसे ही यूज़ कर सकते हैं। जैसे अब हमने यहाँ लिखा तो ये यहाँ पे आ गया। मैं थोड़ा फॉन्ट इसका बड़ा कर देता हूँ। तो इस तरीके से हम यहाँ पे हिंदी में टाइप कर सकते हैं। अब हिंदी के अलावा यहाँ पे हम लैंग्वेज कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, हम अगर नेपाली में लिखना चाहें, उर्दू में, बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं जिसे जो भी आती है वो उस लैंग्वेज को यूज़ कर सकता है। फर्स्ट यूज़ तो इसका ये हुआ कि हिंदी की टाइपिंग हमारी ईजी है। अब हम इसमें कुछ ट्रांसलेट करके देखते हैं। सपोज मैं कोई सेंटेंस लिखता हूँ, आई एम गोइंग टू दिल्ली। फॉन्ट थोड़ा और बढ़ा देता हूँ जिससे हमने यहाँ पे लिखा आई एम गोइंग टू दिल्ली। अभी हम इसे सपोज हिंदी में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, हमें टूल्स पर जाना होगा। याद रखना है हमें टूल्स पर जाना होगा और क्लिक करना होगा ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट। कहाँ पर क्लिक करेंगे हम, ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट। ऐसा पॉपअप हमारे सामने आएगा, उसके बाद ये पूछता है किस लैंग्वेज में, इन विच लैंग्वेज वी वांट टू ट्रांसलेट अवर डॉक्यूमेंट। वी कैन चूज एनी अवेलेबल लैंग्वेज हियर, सपोज वी विल चूज हिंदी, देन इट विल बी ट्रांसलेटेड इनटू हिंदी। मैं दिल्ली जा रहा हूँ, एक हमने यहाँ पर लिखा था आई एम गोइंग टू दिल्ली, और जैसे हमने इसे ट्रांसलेट किया तो एक नया पेज आ जाएगा, उस पर लिखा रहेगा मैं दिल्ली जा रहा हूँ। तो इस तरीके से हम अपने डॉक्यूमेंट्स को किसी भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। हम इसे क्रॉस करते हैं, सपोज अब हम इसे ट्रांसलेट करना चाह रहे हैं किसी और अदर लैंग्वेज में करके देखते हैं। सपोज हमारे सामने बंगाली लैंग्वेज है तो हम इसे बंगाली में चूज करके देखते हैं और ट्रांसलेट करते हैं, तो ये बंगाली लैंग्वेज में हमारे सामने आ जाएगा। एक और ट्राई करते हैं, ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट। सपोज हम इसे फ्रेंच में चेंज करना चाहते हैं तो ये हमारे सामने फ्रेंच लैंग्वेज में आ जाएगा। जिस भी लैंग्वेज में हम अपने डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेट करना चाहें वो इजीली हो सकता है, जो हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में नहीं कर सकते। तो अब मैं इसे क्रॉस कर देता हूँ, अनसेव कर देता हूँ। अब जो इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट फीचर है वो हमारे टूल्स में ही अवेलेबल है, ये है इसमें वॉइस टाइपिंग। जो भी आप बोलेंगे ये उसे रिकॉर्ड करेगा। अभी मैं सब डिलीट कर देता हूँ। वॉइस हमें करना क्या है, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, टूल्स में जाना है हमें और वॉइस टाइपिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से स्पीकर हमारे सामने होगा, तो जिस भी लैंग्वेज में हम टाइप करना चाहते हैं तो हम उसमें लिखेंगे और जो भी हम बोलेंगे वो ये टाइप कर देगा। अभी हमने इंग्लिश चूज की हुई है तो हम जो भी हम बोलेंगे वो यहाँ पर टाइप हो जाएगा। मैं ट्राई करता हूँ। हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज डॉक्टर सुनील कुमार राणा, आई एम वर्किंग एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन द डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स, Swami Vivekananda Subharti University, Meerut. I completed my PhD in mathematics from Gurukul Kangri Vishwavidyalaya Haridwar in 2015. इस तरीके से हम कुछ भी अपनी जो भी हम बोलेंगे वॉइस के थ्रू, वॉइस टाइपिंग के थ्रू टाइप कर सकते हैं।
कुछ मिस्टेक्स हो सकती हैं, जैसे पीएसजी को इसने एसजी कंसीडर किया है, वो हमारे बोलने में कुछ इश्यूज हो सकते हैं, तो उसे हम लेटर ऑन चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम वॉइस टाइपिंग इजीली कर सकते हैं, इसमें वर्ड की तरह सेटिंग कर सकते हैं, जो भी हम फॉन्ट लेना चाहे वो ले सकते हैं। अब सपोज मैं टाइम्स न्यू रोमन लेना चाहता हूँ यहाँ से, तो मैं ले सकता हूँ। तो इस तरीके अगर अब हम इसे हिंदी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो फिर हमें टूल्स पे जाना होगा और फिर ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट इन विच लैंग्वेज आई वॉन्ट टू ट्रांसलेट इट इन टू हिंदी, हिंदी ट्रांसलेट अब हम यहाँ देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा हेलो फ्रेंड्स माय नेम इज डॉक्टर सुनील कुमार राणा, तो वो यहाँ पर सब हिंदी में आ गया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर सुनील कुमार राणा है, मैं गणित विभाग में सहायक प्रोफेसर के रूप में काम कर रहा हूँ स्वामी विवेकानंद सुभारती विश्वविद्यालय मेरठ, मैंने पीएचडी पूरी की है 2015 में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार से गणित में। तो जो भी हम लिखते हैं उसे ये ट्रांसलेट होकर नाम ने सीख लिया है। तो इस तरीके से हम किसी भी लैंग्वेज में वॉइस टाइपिंग कर सकते हैं। अब जैसे हम ट्राई करते हैं हिंदी में टाइप करने की, हम यहाँ से हिंदी चूज करेंगे, अब जो भी मैं हिंदी में बोलूंगा वो सब यहाँ पर रिकॉर्ड होगा। कैसे करते हैं, मेरा नाम डॉक्टर सुनील है, मैंने अपनी पीएचडी गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय से वर्ष 2015 में कंप्लीट की है, उससे पहले मैंने एमटेक की परीक्षा कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से 2010 में कंप्लीट की थी। मैंने अपनी एमएससी की परीक्षा चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ परिसर से 2006 में कंप्लीट की है। आप देख सकते हैं इस तरीके से हम हिंदी में टाइप कर सकते हैं, जो भी लैंग्वेज हमें आती है जिसमें भी हम करना चाहते हैं हम उसमें इजीली इसे कर सकते हैं। तो ये गूगल डॉक्स का बड़े इंपॉर्टेंट फीचर है, जो इजीली एमएस वर्ड में इजीली अवेलेबल नहीं होते, और जो एमएस वर्ड के ऑप्शंस हैं उन्हें हम यहाँ सभी यूज कर सकते हैं, जैसी हम चाहे वैसी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, और ये हमेशा हमारी गूगल ड्राइव में सेव रहेगा, जहाँ हम चाहें वहाँ इसका यूज कर सकते हैं। अब जो इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट फीचर है अब हम उसे डिस्कस करते हैं। सपोज हम किसी रिसर्च पेपर पे काम कर रहे हैं, चार लोग हैं उस पेपर में, और चारों साइमल्टेनियसली आज हम कुछ ना कुछ उसमें चेंज करना चाहते हैं, तो वो देखते हैं हम कैसे कर सकते हैं। मैं एक अपना पेपर ओपन कर लेता हूँ, दोबारा ओपन करते हैं। ये एक मेरा रिसर्च पेपर है, इसमें से हम कुछ कंटेंट्स लेते हैं। सपोज हमने एब्स्ट्रैक्ट लिया है और इसे अपने गूगल डॉक्स में हमने इसे ले लिया है, एक गूगल डॉक्स बना लिया है मीनिंग हमने इसका। थोड़ा फॉन्ट बड़ा कर लेते हैं, एब्स्ट्रैक्ट को हम सेंटर में ले आते हैं। अब हम चाहते हैं कि हम सभी इस डॉक्यूमेंट्स पे काम करें और जो भी चेंज हम करें वो एक दूसरे को रिफ्लेक्ट होते रहें, तो उसके लिए हम सिंपली हमें क्या करना है, यहाँ पे शेयर करना है, शेयर जो भी हमारे डॉक्यूमेंट का नाम है एब्स्ट्रैक्ट ही है, सेव। जिन अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी जिन लोगों के साथ भी हमें शेयर करना है उनकी जस्ट हमें यहाँ पे ईमेल टाइप करनी होगी। जितने भी लोग हम चाहें उन सबको ऐड कर सकते हैं, फिर हम जो भी इस डॉक्यूमेंट्स पे उन्हें राइट देना चाहते हैं हम वो यहाँ अवेलेबल है। हम चाहते हैं केवल उस डॉक्यूमेंट को रिव्यू करें और हमें बता दें, हम चाहते हैं कि वो यहाँ पे कमेंट करें या बता दें, या अगर हम चाहते हैं वो उसमें कुछ चेंज कर दें तो हम एडिटर की उन्हें
दे देते हैं जिससे वो कुछ चेंज कर सकें, और यहाँ पे देखते हैं प्लीज एक मैसेज दे सकते हैं उन्हें रिव्यू इट, और ये मेल हमने उन्हें सेंड कर दिया। अब हम देखते हैं जिन्हें हमने मेल सेंड किया है वो इसे ओपन कर सकते हैं या नहीं, उसके लिए हम जीमेल ओपन करते हैं। और अपनी दूसरी मेल को खोल लेते हैं। तो अब हम देखते हैं ये आ गया यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट इनविटेशन टू एडिट, हम इसे क्लिक करते हैं, ओपन इन डॉक्स। अब हम यहाँ पर जो भी इसमें चेंज करेंगे वो जो हमारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वहां पे रिफ्लेक्ट होगा। जैसे मैं इसमें कुछ चेंजेस करता हूँ, प्लीज मेक सम चेंजेस इन टाइटल, मैंने इसमें यहाँ पे चेंज कर दिया है, कोई एक मैसेज दिया है मैंने प्लीज मेक सम चेंजेस इन टाइटल, या मैं इसे यहाँ पे बोल्ड कर देता हूँ, इस टेक्स्ट को मैं कलर कर देता हूँ, जो भी वो मैसेज मैं उन्हें देना चाहता हूँ। ये मैंने यहाँ इसमें चेंज किया, जो भी मैं चेंज कर रहा हूँ वो ऑटोमेटिकली सेव होता रहेगा, हमें कहीं सेव करने की से जरूरत नहीं है। अब हम इसे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में देखते हैं, ये ओपन किया हमने इन्विटेशन वाली मेल से, अब हम इसे चेक करते हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में, ये हमारा चेंज डॉक्यूमेंट है और यहाँ पे हमारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, तो जो भी वहां पर चेंज हुआ है वो यहाँ पे हमें दिख रहा है। तो इस तरीके से अगर हम कोई ग्रुप ऑफ रिसर्चर हैं तो इस तरीके से हम एक कोलैबोरेटिव रिसर्च कर सकते हैं, और ये डॉक्यूमेंट इजीली एक्सेसिबल है, एट ए टाइम हम इस पे काम कर सकते हैं। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं हमारे गूगल डॉक्स में जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इजीली अवेलेबल नहीं होते, और जो भी यहाँ पे चेंज हम कर रहे हैं वो आ रहा है यहाँ पे नाम, लास्ट एडिट वॉज मेड सेकेंड सेगो बाय डॉक्टर सुनील कुमार राणा, जिसने भी चेंज किया है उसका नाम यहाँ पर आता रहेगा, हम इसे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। तो बड़ा सिंपल ऑप्शन है, तो इस तरीके से हम अपने गूगल डॉक्स का यूज कर सकते हैं। क्या क्या ऑप्शन है इसमें, हम इसमें हिंदी इंग्लिश जिस भी लैंग्वेज में टाइप करना चाहे, हिंदी इंग्लिश मराठी नेपाली वट एवर अवर लैंग्वेज वी कैन टाइप इजीली। अब उस लैंग्वेज को हम किसी और में कन्वर्ट करना चाहते हैं वी कैन ट्रांसलेट इजीली, फिर हम वॉइस टाइपिंग हम आसानी से इसमें कर सकते हैं, और फिर कोलैबोरेटिव रिसर्च के लिए ये बड़ा यूजफुल है, हम इस कई लोग एक साथ एक ही डॉक्यूमेंट पे काम कर सकते हैं, और जो भी हम चेंजेस उसमें करेंगे वो सभी को रिफ्लेक्ट होंगे। थैंक यू वेरी मच, इस टॉपिक में इतना ही, जो भी क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हैं। जी सर, स्वाति मिश्रा जी क्वेश्चन पूछना चाहती हैं। स्वाति मिश्रा जी अपना क्वेश्चन पूछिए पहले। जी सर, आपने ये बताया हम लोगों को, सर वैसे ट्रांसलेशन और टाइपिंग वाला तो बहुत सारे सर ऐप भी हैं हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेटर के, इजीली हो जाता है, पर ये वाला पोर्शन जो है सर ये इस टाइम में भी काम आ पाएगा कि सर मान लीजिए हम लोग कोई क्वेश्चन पेपर फ्रेम कर रहे हैं और शेयर कर दे अदर कुलीग से और कुछ अमेंडमेंट हो तो वो भी करेक्ट करके दे सकते हैं सर? बिल्कुल मैम, वही तो कर रहे हैं, जैसे मैंने यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट लिखा था तो दूसरी ईमेल आईडी से जिसने भी ओपन किया उसने जो चेंज किया वो यहाँ पे हमें रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो सर जो उस मेल आईडी को जहाँ पर जा रहा है सिर्फ वही वो देख सकता है और कोई नहीं देख पाएगा? हाँ जी मैम, हाँ जी, ये कॉन्फिडेंशियल रहेगा ये, तो जिसे हम अलाउ करेंगे और जो हम उन्हें राइट देंगे, अगर हम उन्हें राइट दें केवल वो देखें तो वो देख पाएंगे, और अगर हम उन्हें चाहे वो एडिट कर सकते हैं तो हम उन्हें एडिट वाले राइट दे सकते हैं। अच्छा अच्छा, हाँ जैसा राइट देना चाहे। जी जी, थैंक यू सर, थैंक यू। ओके मैम। डॉक्टर अर्चना तलवार मैम प्लीज अपना आस्क क्वेश्चन। हाँ नमस्ते सर, सर आपके दोनों सेशंस बहुत अच्छे थे,
सर, लेकिन अगर आप जो पीपीटी वाला है उसको आप एक बार डेमो कर देते तो अच्छा रहता। अभी टाइम है सर? हाँ, 10 मिनट का है सर मैक्सिमम। तो अभी कर दें? हाँ सर, अभी कर दीजिए, या फिर कल कर सकते हैं, क्योंकि 5 मिनट का ब्रेक होगा, फिर कल अभी 4:15 से दूसरी क्लास होगी। चलो सर, कल स्टार्टिंग में 10 मिनट वही बता देंगे। हाँ मैम, कल आपका क्वेश्चन मैम कल बता दिया जाएगा फिर से एक बार। बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू सो मच। ओके, थैंक यू। अमिता जी, अपना क्वेश्चन पूछिए। अमिता, ये आपके स्क्रीन पर एक पॉपअप आ रहा होगा, उसको विशाल जी आप अपना क्वेश्चन पूछ। नमस्कार सर। हाँ, इसमें हिंदी टाइपिंग आसानी से हो जा रही है जी, क्योंकि जैसा आपने बताया कि इंग्लिश में हो जाता है आसान, हिंदी कठिन पड़ती है जी। लेकिन कहीं जगह माना जाता है कृतिदेव में जैसे वो मांगते हैं फॉन्ट में। हाँ जी, हाँ जी, तो उस स्थिति में क्या ये मदद कर पाएगा गूगल डॉक्स? बिल्कुल नहीं सर, कहीं भी ओपन कर सकते हैं हम इसे। जैसे कृतिदेव तो मान लिया हमें सीखना पड़ता है एक तरीके से, जी जी, वो सब नहीं कर सकते, लेकिन इसमें हमें कुछ सीखना नहीं पड़ेगा। हम टाइप तो इंग्लिश में ही कर रहे हैं, लेकिन वहाँ हिंदी में आएगा वो, तो हिंदी में हमारा जो जा रहा है जी, तो उसको अगर वो कृतिदेव में खोलेंगे तो खुल जाएगा। हाँ जी सर, ये हर जगह जैसे एमएस वर्ड का डॉक्यूमेंट जहाँ ये एमएस वर्ड की तरह है, और इसका एक इम्पोर्टेंट फीचर ये है कि हम जो हमारे डॉक्यूमेंट है इसे हम किसी भी फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। मैं अभी ये बताना मिस हो गया, जैसे यहाँ पे फाइल में जाते हैं, फाइल के बाहर डाउनलोड का ऑप्शन आएगा इसमें, अगर हम चाहिए एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में तो उसमें सेव कर सकते हैं। ओपन डॉक्यूमेंट, ओडीटी, आरटीएफ, या मेनली हम एमएस वर्ड या पीडीएफ या इमेज या वेब पेज में चाहते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स को, तो इस गूगल डॉक्स को हम किसी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे फाइल पे जाके, जैसे आप स्क्रीन दिख रही है आपको? जी जी। हाँ, तो जैसे फाइल पे हम क्लिक करते हैं, यहाँ पे फाइल के बाद इसमें डाउनलोड का ऑप्शन है, तो हम इसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डाउनलोड करना चाहते हैं, पीडीएफ में करना चाहते हैं, प्लेन टेक्स्ट ले चाहते हैं, या वेब पेज, जिस भी फॉर्मेट में हम चाहते हैं हम इसे उसमें डाउनलोड कर सकते हैं। जी जी, जी सर जी, तो उसको डाउनलोड कर लें। हाँ जी सर। दिनेश जैन जी, आप अपना क्वेश्चन पूछिए। दिनेश जैन। हाँ सर। हाँ, मेरा एक प्रश्न था कि जैसे हम गूगल डॉट में काम कर रहे हैं और टाइपिंग का आपने बहुत अच्छा बताया, तो क्या इस टाइपिंग की जो फैसिलिटी है उसको हम पीपीटी बनाने वगैरह में भी कर सकते हैं क्या, लिंक कर सकते हैं क्या स्लाइड के लिए? सर, गूगल डॉक्स तो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर हो गया, जैसे हम एमएस वर्ड में करते हैं तो डॉक्यूमेंट फाइल अलग होती है, और अगर हमें प्रेजेंटेशन बनानी है तो पीपीटी खोलना पड़ता है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन लेना पड़ता है। ऐसे ही गूगल डॉक्स में क्या है, अगर हम सिंपली डॉक्यूमेंट क्रिएट करने हैं तो गूगल डॉक्स चूज किया हमने, और अगर हमें प्रेजेंटेशन बनानी है तो हमें गूगल स्लाइड चूज करनी होगी, उसमें भी ये सभी ऑप्शंस हैं। अच्छा, मतलब जहाँ से हम गूगल डॉक्स, हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल प्रेजेंटेशन बनेगी, बहुत सारे इफेक्ट्स होते हैं, बहुत ईजी होता है, और बहुत इंटरेक्टिव स्लाइड बनती है वहाँ पर, जैसे गूगल डॉक्स है उसी के नीचे आएगा गूगल स्लाइड। अच्छा, ये गूगल स्लाइड में जाना पड़ेगा मतलब हमको? हाँ जी सर, ठीक, फिर वो प्रेजेंटेशन के फॉर्म में आ जाएगा सर। ठीक। विशाल द्विवेदी जी, आप अपना क्वेश्चन पूछिए। विशाल जी। हेलो। हाँ जी। हाँ, तो ये सर जो है मैं बता रहा था कि कृतिदेव वाली जो दिक्कत आ रही थी इसको हम, इससे हल हो जाएगी हमारी? जी सर, वो सीखना पड़ेगा, ये हमें कुछ सीखने की जरूरत नहीं है, बस ओपन करें और काम करना स्टार्ट। हाँ, ओपन करके इसी पर हमने टाइप कर लिया जी जी, और टाइप करके फाइल पर जाकर इसको हम डाउनलोड कर लें या इसी सेंड करते हैं? आप यहाँ से उसे एमएस वर्ड की फाइल में, ये तो हमारा ऑटोमेटिक सेव रहेगा सर गूगल ड्राइव पे, आप कहीं भी ओपन कर लें, और अगर आपको सेंड करना है तो यहाँ से शेयर करना होगा जिनके साथ आप शेयर करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप इस फाइल को अलग से डाउनलोड करना चाहते हैं तो फाइल में आके डाउनलोड पे एमएस वर्ड में डाउनलोड कर लें, या पीडीएफ में, जिस भी फॉर्मेट में आप चाहें उसमें डाउनलोड कर सकते हैं, और जिसे भेजना चाहे उसे सेंड कर सकते हैं, और डायरेक्ट चाहे तो डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं। हाँ, डायरेक्ट वो फिर ऐसे ही खुलेगा, फिर गूगल डॉक्स में ही खुलेगा। अच्छा, तो एमएस वर्ड में कर लें इसको, फिर वहां से भेजें। जी सर। ठीक है, थैंक यू सर। ओके सर।
डॉक्टर ब्रजेश कुमार, डॉक्टर ब्रजेश कुमार जी, हेलो सर, नमस्कार सर। सर मैं ये जानना चाह रहा हूँ, जो शुरू के पॉइंट में मिस कर गया हूँ, जो रिसर्च पेपर को हम एडिटिंग करते हैं, चार लोग एडिट कर सकते हैं, तो उसकी शुरुआत बता दीजिए किस तरीके से हम उसको करते हैं, वो पॉइंट मिस कर गया। उसका सर बिल्कुल सिंपल है, जैसे हमारा डॉक्यूमेंट है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। जी जी, तो यहाँ पर जाइए, ये शेयर का ऑप्शन है। जी जी, तो शेयर के ऑप्शन पे हमने क्लिक किया। जी, जिन भी लोगों के साथ हम शेयर करना चाहते हैं उनकी ईमेल आईडी यहाँ पर टाइप कर दीजिए और डन कर दीजिए, तो उनका पास ये चला जाएगा। जी हाँ, तो फिर वो अपनी ईमेल आईडी खोलेंगे और उसमें जो भी चेंजेस करेंगे वो एट ए टाइम यहाँ पे हमें रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। थैंक यू। ओके सर। जी सर, ठीक है सर, समय के समय ज्यादा हो रहा है क्योंकि अभी 4:15 से नेक्स्ट क्लास शुरू होनी है, तो हम बाकी और यदि किसी क्वेश्चन रहेगा तो कल सर का और लेक्चर रहेगा, हम कल फिर से सर से बात कर सकते हैं, प्रश्न अपने रख सकते हैं सर के सामने। सर बहुत बहुत धन्यवाद सर आज के इस लेक्चर्स के लिए, और मुझे उम्मीद है कि हमारे पार्टिसिपेट्स इसका ज़रूर लाभ उठाएंगे और अपने ई कॉन्टेंट्स को डेवलप करने में इसका फ़ायदा उठाएंगे।